एक बार की बात है, जंगल में एक गैंगस्टर तोता रहता था। उसकी एक बड़ी हवेली और आमों से भरा बगीचा था। एक दिन एक गरीब तोता वहां आम तोड़ने आया। तभी गैंगस्टर तोते ने उसे देख लिया और बोला, ओए, ये मेरा इलाका है। उसने अपने तोता गुंडों को बुला लिया। उन्होंने गरीब तोते को पकड़ लिया। गरीब तोते ने भी हार नहीं मानी, उसने अपनी गैंग बुला ली। अब शुरू हुई दोनों गैंगों में जबरदस्त लड़ाई। गोलियां चली, बम फटे और पूरा जंगल हिल गया। अंत में गरीब तोता अपनी समझदारी और हिम्मत से जीत गया। गैंगस्टर तोता बोला, आज से तू मेरा भाई। और दोनों मिलकर जंगल के किंग बन गए।